ओरियन प्लूटो में आप कैसे लो बैटरी का अलार्म देंगे, ये देखिए। ये आपका मेन मेनू, स्टेटस, अलार्म, लॉग, कंट्रोल, नेट कॉन्फ़िगरेशन में जाना है। इसके बाद इवेंट पे जाना है, इवेंट। उसके बाद थ्रेशोल्डर्स, डीसी वोल्टेज लो। इसको आप जितना चाहें रख सकते हैं। तो अगर आपका रेक्टिफायर अलार्म नहीं आ रहा है, मतलब मेन स्पेल का अलार्म नहीं आ रहा है, तो आप लो थ्रेश को थोड़ा बढ़ा सकते हैं, 50.50 कर दीजिए, ताकि जब पावर चला जाएगा तब भी आपको अलार्म लो बैटरी का आ जाएगा। इसका मतलब आप समझ लेना कि पावर चला गया है। ठीक है।